ये देखो, ये है, ये वॉशर, ये ड्रायर का। इसका ना ये सिस्टम है, व्हीलिंग इस टाइप का ये है, ड्रायर इसका। कुबा इधर आ। ये देखो, ये वॉशर और ये ड्रायर इस तरह का भी बना हुआ है इन्होंने पानी के लिए। कुबा जरा नल खोल कर आना, वहाँ का पाइप का नल खोलना। देखो, ये पानी गिर रहा है ना, अगर इसको यूँ करूँगी ना, इसे पकड़ो कुबा, पाइप ना गिरे। ये इसके नल में पानी जाएगा, तो इसके नल चला दो और ये इसका बटन इधर करो तो फिर अपने इसमें आ जाएगा, इसमें जो तो ये बटन अच्छा लगा ना, ये रेलिंग की तरह का ये वाला। जाओ नलका बंद करके रखो।